साउंड इफेक्ट कितना इम्पोर्टेंट है उन यूट्यूबरों से पूछिए जो इनको यूज करके महीने के लाखों रुपए कमाते हैं। इमेजिन कीजिए एक मूवी जिसमें साउंड इफेक्ट ना हो। तो आज मैं बताऊंगा एक ऐसी वेबसाइट जिसमें आपकी वीडियो के लिए मिल जाएंगे साउंड इफेक्ट, वैसे वो कौन सी भी कैटेगरी की क्यों ना हो। तो आपको आ जाना है अपने क्रोम ब्राउजर पर। तो मैं आ गया हूँ मेरे क्रोम ब्राउजर पर। आपको यहाँ सर्च करना है माई इंस्टेंट साउंड। आपको यहाँ पर फर्स्ट ये आएगी वेबसाइट, तो इसको आपको क्लिक कर देना है और आप फिर इन पर क्लिक करोगे। जैसे ये आ रही है तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो ऐसी आवाज़ आएगी। ये रही आपके साउंड इफेक्ट्स। आपको यहाँ पर कोई सी भी कैटेगरी के मिल जाएंगे। जैसे देखो आप यहाँ पर, ये देखो यहाँ पर आपको फ्री में हजारों हजारों से भी ज़्यादा साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर नेट रेटिंग रेटिंग। अब मैं आपको बताता हूँ कि डाउनलोड कैसे करना है। जैसे कि मैं ये वाला भी नहीं करूँगा। जैसे कि मेरे को करना है गोगो वाला, ये वाला साउंड इफेक्ट। तो आपको यहाँ पर यहाँ नीचे वाले पे क्लिक करना है, यहाँ ऐसे क्लिक करना है और आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डाउनलोड 3 MB। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और आपका यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट जरूर करना कि आपको ये वेबसाइट कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।